हेलो गाइस, वेलकम टू स्टडी टाइम विथ न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो। इलाहाबाद हाई कोर्ट आरओ और सीए का जो स्टेज 2 का एग्ज़ाम था, जो 29 जुलाई को निर्धारित था, इसकी डेट भी आ गई थी और एडमिट कार्ड भी बच्चों के आ चुके थे कि ये 29 जुलाई को होने वाला है। इसके बारे में कई बच्चों ने क्वेश्चन भी पूछा था कि सर क्या ये इसकी जो डेट है ये पोस्टपोन होगी, क्योंकि बहुत से एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रहे हैं। इसके साथ ही जो एसएससी है उसने भी अपने एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिए थे। तो इसी संबंध में बहुत से बच्चों ने क्वेश्चन किया कि क्या सर ये भी पोस्टपोन होगा। तब मैंने उनको बताया था कि ऐसी कोई भी सूचना नहीं मिली है कि ये एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा, क्योंकि यूपीपीएससी भी अपने इंटरव्यू करवा रहा है जिसमें काफ़ी बच्चे पहुंचते हैं। वैसे ही इसमें भी जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का आरओ और सीए का टाइपिंग था, इसमें ज़्यादा बच्चे नहीं थे, लगभग 1000 के अंदर ही बच्चे थे, 800-900 के लगभग बच्चे थे। तो बहुत ही ये कम चांस था कि ये जो स्टेज 2 का एग्ज़ाम है ये पोस्टपोन होगा। लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट में ही कोरोना वायरस के केस निकल आने के कारण इसको अब पोस्टपोन कर दिया गया है। और ये देखिए ऑफिशियल नोटिस भी अब आ गया है जिसमें लिखा हुआ है कि इट इज़ हेयर बाई इन्फॉर्म्ड टू ऑल कंसर्न्ड दैट द स्टेज 2 एग्जामिनेशन कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ रिव्यू ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2019 और जो इसका स्टेज 2 एग्ज़ाम है कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ कंप्यूटर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2019, मतलब जो आरओ और सीए इन दोनों का जो कंप्यूटर टेस्ट है स्टेज 2, इसको पोस्टपोन किया जा रहा है और इसका जो नेक्स्ट शेड्यूल है वो आपको आगे सूचित कर दिया जाएगा। और ये देखिए आज ही इसको जारी किया गया है। तो जो भी बच्चे ये देने वाले थे तो उनके लिए एक या तो सैड खबर बोलें कि जिनकी तैयारी थी तो उनके लिए सैड ही है कि बहुत जल्दी ज्वाइनिंग भी हो जाती, लेकिन जिनका तैयारी थोड़ा कम था तो उनको थोड़ा और टाइम मिल गया है। तो अपनी टाइपिंग पे फोकस रखें। आप ये ना सोचें कि अब ये पोस्टपोन हो गया है तो हम अपनी टाइपिंग में ढील डाल दें। तो आप टाइपिंग लगातार करते रहिएगा और जल्द ही जैसे ही इसकी कोई न्यू अपडेट आती है आपको हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी प्राप्त हो जाएगी। सो थैंक यू। यही थी अपडेट कि जो 29 तारीख को स्टेज 2 होने वाला था अब वो पोस्टपोन हो गया है। तो आगे आप तैयारी करते रहिए, जैसे ही कोई अपडेट आती है आपको प्राप्त हो जाएगी। थैंक यू। मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।